सड़क पर चलता हुआ ट्रक भी तो अपने आप स्किड करके गिर सकता है और इस तरीके के एक्सीडेंट में लोगों की जान भी जा सकती है। तो क्या ऐसे में ट्रक का क्रैशेस नहीं होना चाहिए? देखिए, जब गाड़ी का क्रैशेस होता है तो उसमें ये चेक किया जाता है कि इम्पैक्ट आने पर गाड़ी कितना फोर्स बियर कर सकती है और कितना डैमेज होता है। इसी तरह स्कैनिया ने अपने ट्रक की टेस्टिंग के लिए हर तरह की संभावना को क्रिएट किया और उसने अपने ट्रक की टेस्टिंग की। आमतौर पर जो ट्रक से एक्सीडेंट होता है तो उसमें या तो ट्रक सीधे सीधे जाकर दीवार से टकरा जाती है या तो कोई दूसरी फास्ट ड्राइविंग कार आकर उससे टकरा जाती है। और इन दोनों तरीके के एक्सीडेंट में स्कैनिया के ट्रक सिर्फ एक मामूली सा डैमेज फेस करती हैं। अब क्योंकि ट्रक को आमतौर पर बहुत ही ज्यादा लंबी दूरी तय करनी होती है जिसमें कई घंटे लग जाते हैं, तो ऐसे में कभी कभी ट्रक ड्राइवर को झपकी आ जाती है। तो जैसे ही आग खुलती है तो ट्रक ड्राइवर सामने कोई ऑब्जेक्ट देखता है तो उसके बाद अचानक से गाड़ी को मोड़ देता है और ऐसे में ट्रक स्किड करके गिर जाती है। और इस तरीके के एक्सीडेंट में स्कैनिया के ट्रक बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हैं।